कभी सोचा है अगर एक आध ब्रह्मोस मिसाइल गलती से चाइना के ऊपर गिर जाती तो क्या चाइना भी इस युद्ध में आ जाता। बल देखो, चाइना अब युद्ध में नहीं आता। उसने अपना एक कुत्ता पाला हुआ पिल्ला, जैसे कहती है पिल्ला, तो जैसे वो उसको छू बोलता है पाकिस्तान, वो भारत में भौंकना शुरू कर देता है। पहले वो अपने अमेरिका से ट्रेड डील को सेटल करेगा, उसके बाद अपनी मिट्टी को जो बिल्डअप कर रहा है वो मिट्टी बिल्डअप करता रहेगा, और फिर वो जाकर ताइवान का नाड़ा काटेगा। ताइवान का नाड़ा काटने के बाद हो सकता है वो भारत को आंख दिखाने आ जाए, लेकिन तब तक हम भी वहाँ पर होंगे जहाँ पर हो सकता है वो